आपके दोस्त गौरव। आज आपको हम एक चीज बना के दिखाते हैं। अगर आपको ट्राली नहीं बनानी आती तो आपको हम सिखाते हैं। हम पहले टेप लेंगे, फिर फिर 2 नंबर पे कैंची लेंगे। 3 नंबर पे हम कोई सा भी डब्बा ले सकते हैं, चाहे वो इरेजर का हो चाहे शॉर्पनर का। इसको ऐसे करके हम पहले खोलेंगे, फिर हम इसको ऐसे, फिर थोड़ा सा यहाँ से काट लेंगे, यहाँ से ऐसे, फिर ऐसे करके यहाँ से ऐसे काट लेंगे। फिर हमारे पास इतना हो गया। अब हम इसको काटेंगे। इसको ये हमने यहाँ से ऐसे काट लिया, ये ऐसे हमने काट लिया है यहाँ पर। और फिर हम इसको यहाँ से काट लेते हैं। फिर हम यहाँ से पूरा काट लेंगे। यहाँ से ये इतना कट गया है। अब हम इसको एक साइड में रखेंगे, इसको हम एक साइड में रखेंगे। और ये मेरा, इसको पहले हम यहाँ से ऐसे किएंगे, फिर ये यहाँ से ऐसे खुल गया है। जब हमारे पास ये है, इसलिए इसको हम यहाँ से काट लेंगे। फिर पहले हम इसको ऐसे ऐसे करके ये यहाँ पे रख देते हैं। यहाँ पे पूरा कट जाएगा जब यहाँ पे रख लेंगे। हम यहाँ पे ऐसे कर लेंगे। फिर हमारे पास ये डिब्बा सा रहा, इसको हम फिर पहले ऐसे रखेंगे, फिर पहले इसको यहाँ पे रखेंगे। ऐसे हमको ये टेप मिल गई है, इसको यहाँ से ऐसे, फिर यहाँ से हम इसको ऐसे काट लेंगे। फिर इसको हम यहाँ से ऐसे लगा लेंगे। फिर ऐसे करके हमारे पास ये जुड़ गया है। फिर हम ऐसे करके हमको ये वापस मिल गई है यहाँ से। फिर यहाँ से ऐसे करके हम फिर से इसको वैसे ही काट लेंगे। काट के हम फिर ऐसे साइड में रख लेंगे। इसको ऐसे पहले हम इसके चिपकाएंगे, फिर इसको ऐसे पास लगाएंगे, फिर इसको ऐसे खींचेंगे। फिर ये हमने पहले यहाँ से काटा, फिर इतना सा काटा, इसको यहाँ से इतना सा काटा, फिर इसको हम इसको ऐसे करके डाल लेंगे अंदर। फिर ये ऐसे क्रॉस बन गया। फिर हम इसको एकदम इसके पास कर लेंगे, फिर हम इसको ऐसे टेढ़ा रख लेंगे। फिर हम इसको वापस इसको काट लेंगे इतना लंबा। फिर इसको साइड में रख लेंगे। ये हम फिर ऐसे इस पे ऐसे रख लेंगे, ऐसे करके हम ऐसे चिपका लेंगे। फिर हम ऐसे करके इसको जल्दी जल्दी उतारने लगेंगे। फिर ऐसे करके इसको ऐसे कर लेंगे। ये ऐसे हो गया है। फिर हम इसको कैंची से काट लेंगे। फिर हम इसको ऐसे करके यहाँ से वापस ऐसे कुछ चिपका लेंगे। फिर ऐसे ये टेढ़ा इतना बच गया, इसको यहाँ से ऐसे कर लेंगे। ये ऐसे गोल सा बन गया। ये है, हमको इसका डिब्बा बनाना है। इसको हमको ऐसे हो गया। ये ऐसे ट्रायंगल नहीं करना, इसको ऐसे ऐसे चिपका लेंगे हम। फिर हम इसको पहले ऐसे करके ऐसे ढूंढेंगे पहले, फिर ऐसे करके हम इसको यहाँ से निकालेंगे। फिर हम इसको यहाँ से ऐसे काट लेंगे। फिर हम इतना कट गए हैं ये। अब
हम फिर इसको यहाँ से ऐसे रखेंगे, फिर इसको यहाँ से इसको ऐसे लगा के इसको से ये ऐसे चिपक गया है। ये 1 2 3 4 लाइनें होगी। फिर इसको सिर्फ ऐसे चिपकाना है। फिर हम इसको ऐसे करके ऐसे निकाल लेंगे। ये ऐसे हो गया। फिर इसको ऐसे करके हम ऐसे चिपका लेंगे। फिर ये हमारे पास डिब्बा सा बन गया है। फिर हम इसके टेप लगाएंगे। फिर ये हमारे पास ऐसे टेप निकल गई है। पहले हम इसके ऐसे चिपकाएंगे, ऐसे। फिर इसको ये जो डिब्बा है इसको ऐसे करके यहाँ चिपका देंगे। ये हमारे पास ऐसा बन गया। ये ऐसा डंडा बन गया। फिर इसको हम उल्टा रखेंगे, कहीं ये गलत बन जाए तो इसको यहाँ से ऐसे उतार लेंगे और इसको इतनी और लेकर इसको कहीं से चिपकाना हो तो ऐसे चिपका सकते हैं। फिर थोड़ी सी टेप और लेंगे हम। फिर हम इसको ऐसे काट के हम इसको ऐसे चिपका लेंगे। फिर हम इसको ऐसे सीधा करके इस वाले साइड को ऐसे चिपका देंगे। फिर हम इस टेप को यहाँ से ऐसे चिपकाकर यहाँ से इसको चिपका देंगे। फिर ये ऐसे बन गया है। फिर ये अंदर गोला है, इसको चिपका देंगे हम। इसको ऐसे करके यहाँ से इसको ऐसे, फिर ऐसे करके हम इसको ऐसे उतार लेंगे, ऐसे। फिर हम इसको काट लेंगे। फिर हम इसको ऐसे ऊपर लगा देंगे इसके। फिर ये हमारी ऐसे बन गई है। फिर ये बन गए, ये इतने रहे हैं हमारे लिए। ये है, उसको यहाँ पे ऐसे वापस जोड़ देंगे और फिर इसको ये इतना है, ये उठाकर यहाँ पे चिपकाएंगे पहले हम। फिर ये जो है इसके ऐसे करके ऐसे चिपका देंगे। और मेरे अंगूठे क्या है? फिर हम इसको ऐसे करके इसको ऐसे, फिर ये हम इसको ऐसे करके ऐसे चिपका देंगे। ये हमारी ट्रॉली बन गई है। और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। बाय बाय।